ladies and gentlemen, assalamu alaikum. My name is Sahir Lodhi, and you're watching Eid Lounge with me, the late night show. Aaj hamare paas bahut bade bade guest hain jo mere saath aayenge. Hum Pakistan ko bahut hi mubarak kehte hain apni taraf se, puri team ki taraf se, aur puri duniya ki taraf se. Gentlemen, once again, Eid Mubarak to you. Ab silsila ye hai ki I'm sure aap logon ne dinner kar liya hoga aur aap yahan baithe honge aur television ko dekh rahe honge. To aaj hamare paas bade bade artist honge. आप देखेंगे आज अली को हमारे साथ, अली खान इज गोइंग टू बी हियर. आप आज सना को देखेंगे, सना इज गोइंग टू बी हियर. आज आप आयशा उमर को देखेंगे, आयशा उमर इज गोइंग टू बी हियर. और एक बहुत नया टैलेंट है वो आपको दिखाऊंगा मैं, ऑल द वे फ्रॉम द यूएस, तो दे आर गोइंग टू बी देयर. एंड देन ऑफ कोर्स देयर सो मेनी पीपल हु आर गोइंग टू बी जॉइनिंग अस इन द शो. सो आपने कहीं नहीं जाना है, जस्ट सिट बैक, रिलैक्स एंड चिल, बिकॉज़ वी आर गोइंग टू डू एन ऑसम शो फॉर यू. हियर वी गो. Alright, ladies and gentlemen, my first guest, आप उन्हें जानते हैं, उन्हें पसंद करते हैं, पाकिस्तान की जान हैं, खूबसूरत तो वो वैसे ही हैं, लेकिन आप भी उन्हें खूबसूरत के नाम से जानते हैं. जहाँ जहाँ आप जाते हैं, जहाँ जहाँ आप लोगों से मिलते हैं, जहाँ जहाँ दुनिया में पाकिस्तानी पाए जाते हैं, वो इनके नाम को न सिर्फ जानते हैं, इन्हें पहचानते हैं, बल्कि इनसे बहुत प्यार करते हैं. Ladies and gentlemen, please put your hands together for the very pretty, the one and only Aisha Umar. That's it. Assalamu alaikum. Oh, Eid Mubarak. Okay. How are you? Good. How are you? Okay. Clip it. Oh, Aisha, ये भी तो दिखाने. Please. Aisha, if you allow me, मैं और लोगों को बुला लेता हूँ. बिल्कुल. And then we'll start off. But good to see you. Seriously, good to see you. कितने दिनों बाद आए हैं भाई हम? दिनों नहीं, सालों के बाद. किसी को अगर आपको फॉलो करना हो, फेसबुक पे फॉलो करना हो, इंस्टाग्राम पे फॉलो करना हो और जिम के अंदर फॉलो करना हो, तो आई थिंक शी इज द वन. She is the one that you should follow. Ladies and gentlemen, very pretty. I've had the pleasure of actually working with her in a movie, in a film, and she's just wonderful. Please put your hands together for Sana Fakhar. Assalamu alaikum. Thank you. Eid Mubarak. Looking lovely. All right. Once again, as always, you look lovely. MashaAllah. Thank you very much, ladies and gentlemen. This guy, I actually worked with him as well in a play long, long, long time back. He's just wonderful, very accomplished. Ladies and gentlemen, we all love him. Please put your hands together for Ali Khan. Ladies and gentlemen, this is Ali Khan, and now let me introduce you someone who's come all the way from America. She does rap, a lot of rapping. Right now, I don't know if she's going to do a rap for us today or not. लेकिन हम देखते हैं, कोशिश करते हैं कि शायद वो आज हमारी रैप करें. Please put your hands together for Zara Merchant. Let's meet her. I have seen your place. How are you, Zara? I'm fabulous. How are you? I am all good. Thank you so much. And I'm better looking at you. So this is, okay. So here we go. Ladies and gentlemen, I've seen her in place. और बहुत अच्छा काम करती हैं. Please put your hands together for Sahir Lodhi. Sahir Lodhi. Hi, Sahir. How are you? Good morning. Hello. Ladies and gentlemen, you see him in place. You love him. Loves acting. Mirza Sen Beg Tashreef Laiye. All right, ladies and gentlemen. बहुत सारी तालियों में नए नए लोग आ गए हैं और वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और जब वो काम करते हैं तो लगता है कि वाकई मेहनत जो होती है उसूल होती है. ऐसे ही एक्टर बहुत सारी तालियों के अंदर. ओमी बट प्लीज तशरीफ लाइए. How are you? कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक. And how are you guys? I know it's been long time.
आपसे तो मिले हुए मुझे बहुत अरसा हो गया था सीरियसली. The only places I see you is either on TV or on shows. Yeah. Yeah. So Eid Mubarak to you. Eid Mubarak. How are you, Sana? I'm good, Alhamdulillah. How are you, Ali? कैसे हैं आप? A bit full with all the eating in the day, but otherwise Alhamdulillah. अभी तक कबाब के मसाले गले में डकार निकल रहे हैं. अच्छा, normally do you spicy food या नहीं? यार गोश्तखोर है, अली खान है तो खाते हैं भाई. हमारे मुकाबले में कोई आना चाहे तो आ जाए, खा लेते हैं. एक बार भाई यूसुफ कहना. आपकी कैसी गुजरी है? बहुत अच्छी. मतलब मैं तो कलेजी को बहुत मिस करती हूँ और मैं सबसे ज़्यादा वेट करती हूँ बारबेक्यू का. जितना मुझे इंतज़ार होते ना कि बस बारबेक्यू करना है जल्दी से गाय से बहुत, तो सबसे पहले बारबेक्यू प्लान करना है. तो आपने आज बारबेक्यू किया था? बिल्कुल बिल्कुल करना है जाकर. तो आप हमारे लिए नहीं लेके आए? आपने साथ चलना है. मैंने साथ चलना है? नहीं, वी वर एक्सपेक्टिंग हियर कि यहाँ कुछ हमारे लिए होना चाहिए. वो साहिर की मेहमान नवाजी. साहिर आप मेहमान है. अच्छा गाइस, वो विल टॉक, लेकिन एक छोटा सा मुझे ब्रेक लेना है. ब्रेक के बाद आते हैं और आपसे आज हमने रैप करवाना है, याद रखिएगा. चाहे अंग्रेजी में maybe not. Oh. Why not? I mean, it has to be. Why not? Of course she will rap. We'll convince her. एक छोटा सा ब्रेक है, मिलते हैं ब्रेक के बाद. We'll be right back. घर पे फैमिली के साथ टाइम नहीं होता वैसे जनरली और बाकी दिनों में, लेकिन यही दिन बहुत फैमिली के साथ ही ज़्यादा मज़ा आता होगा. 6:30-7 बजे नमाज हो जाती है और उसके फौरन बाद कुर्बानी हो जाती है, तो 9 बजे तक तैयारी कंप्लीट हो जाती है. बिरयानी खाती हूँ और सोती हूँ. That's a lot. जब आप खुश होते हैं तो क्या करते हैं? शक्कर बांटते हैं, शीरनियां बांटते हैं और फिर लोगों से कहते हैं कि यार मैं तुम्हें सब कुछ दे दूंगा क्योंकि आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ. तो एक काम करते हैं, आप और मैं, हम दोनों बहुत खुश होते हैं और जो शक्कर बांट रहे हैं लोग, ज़रा उन्हें देख लेते हैं. वजह क्या है, क्यों बांट रहे हैं? आई थिंक वन ऑफ देम इज इसरार. वॉच दिस. Welcome back and Eid Mubarak to you all. Bob, Zain, how are you? कैसे हैं आप? Good, how are you? Good, good. क्या चल क्या रहा है? तो, what are you doing these days? शर्ते मोहब्बत. शर्ते मोहब्बत. तो पता चला कि शर्त क्या है मोहब्बत की? वो बड़ी खतरनाक शर्त है कि. We just want to know क्या है. I think वो
देखेंगे तो पता लगेगा. वैसे एक मोहब्बत के बारे में शर्त रखी गई थी, मुझसे रखी गई थी. कहानी एक ऐसे शख्स की जो बहुत मोहब्बत करता है, वो मोहब्बत के लिए सब कुछ कर सकता है, लेकिन उसकी मोहब्बत को एक इम्तहान में से गुजरना है. इम्तहान क्या है? इम्तहान ये है कि अगर उसे नौकरी नहीं मिली, अगर उसके पास पैसे नहीं हुए, उसका फ्यूचर नहीं बना, तो उसको उसकी मोहब्बत हानियाँ नहीं मिलेगी. कहानी है सफ़ीर की, उसकी मोहब्बत की. कहते हैं मोहब्बत शर्तों से आज़ाद होती है, लेकिन यहाँ शराइत रख दी गई हैं. सफ़ीर के पास वक्त कम है और उसे इस मुल्क में रहते हुए ये साबित करना है कि पाकिस्तान में रहते हुए भी आपका फ्यूचर बन सकता है. लेकिन फिर कहानी एक टर्न लेती है, एक ऐसा टर्न जहाँ एक और शख्स आता है जिसका नाम है रिजवान. रिजवान क्या कुछ कर सकता है, इसका अंदाज़ा आपको देखने के बाद होगा. इसे लिखा है सरबत नज़ीर ने और डायरेक्शन है अली फरहान की. तो आइए देखते हैं मोहब्बत का ये सफ़र कितना मुश्किल है. शर्त मोहब्बत.
Have you ever been in love? Of course. Of course. And yeah. Then what happened? Achha hi raha sab kuch. All right. Achha, normally Eid kaise manate hain? Khud kaise manate hain? Ghar pe. Family ke saath. Time nahi hota waise generally aur baaki dinon mein, lekin yahi din bahut family ke saath hi zyada maza aata hai obviously. Aur mere khayal mein pata nahi hum sab log itna miss kar rahe hote hain family ko normal days ke andar ki tamam ke tamam log prefer yahi karte hain ki family ke paas jaake unke saath hi manaye. Because mujhe jo pehla chance milta hai main apni family ki taraf bhagta hu. I don't get to spend any days with I think hum sabhi yahi karte hain kyunki baaki dinon mein waqt itna nahi hota, sara din bahar hi hote hain. उम्मीद कैसे हो तुम? ईद मुबारक आप सब लोगों को. कुर्बानी किस दिन करते हो तुम लोग? कुर्बानी हम लोग पहले दिन ही करते हैं, सुबह के वक्त हो जाती है जब नमाज पढ़ के तुम हेल्प करते हो? I'm sorry? हेल्प करते हो तुम घर की? बिल्कुल भी नहीं. बिल्कुल भी क्योंकि ये जो गोश्त वाला जो पार्ट होता है ना, ये जो गोश्त वाला पार्ट होता है, कुर्बानी वाला पार्ट, ये बहुत मुश्किल से हो पाता है. बिल्कुल भी नहीं करता मैं ईद वाले दिन, खासतौर पर ये जो बकरा ईद वाला. अच्छा, बिल्कुल भी नहीं करते? ऊंट वाले करते. अम्मी तो हयात नहीं है पर भाभी है मेरी, तो भाभी सब कुछ करती हैं क्योंकि ईद के पहले दिन ही सबको पूरा खानदान हमारे घर पे जमा हो जाता है, तो उनको सुबह ही सुबह कलेजी चाहिए होती है. 8-9 बजे के करीब कलेजी चाहिए होती है, रान चाहिए होती है बनी हुई. तो 8-9 बजे किसको रान चाहिए? बन जाती है क्योंकि 7 बजे 6:30-7 बजे नमाज हो जाती है और उसके फौरन बाद कुर्बानी हो जाती है, तो 9 बजे तक तैयारी कंप्लीट हो जाती है. लेकिन रान तो मेरे ख्याल शाम में बनती है ना? नहीं, बेसिकली हमारा पूरा खानदान आता है सुबह ही सिर्फ यही खाने के लिए. फिर उसके बाद एक सेशन लगता है लंच टाइम, फिर वही वापस रिपीट. तो 9 बजे क्या कर रहे हो? तो तुम लोग नाश्ते में राने खा रहे होते हो क्या? हाँ, ये एक्चुअली ये एक हमारा ट्रेडिशन बन चुका है. अच्छा. कि ईद के पहले दिन कोई भी बड़ा घर होता है उस पे सारा पूरे घर के मर्द हजरात घर पर आते हैं. कि जब ईद के पहले दिन या दूसरे दिन से एक कुर्बानी होती है. एग्जैक्टली, हम सोते हैं. अच्छा, मुझे एक बात बताओ, सुबह 9 बजे तुम लोगों ने नाश्ते में राने खा ली, दोपहर को क्या करते हो? और दोपहर का बिरयानी कोरमा. अच्छा, और वो रात में तैयार हो चुके हो? और वो कितने बजे होता है? वो होता है 3:30-4 बजे करीब. अच्छा, और उसके बाद फिर रात के खाने में क्या होता है? वो फिर हम दूसरों के घर पे जाते हैं. मतलब इतनी जगह होती है पेट में खाने के लिए? क्योंकि एक ही ईद तो है लेकिन पेट भी तो यार, कोई मुकाबला आपने आ जाए, ये आपके मुकाबले कलेजी हो गई, तिल्ली हो गई. सुनो, बिल्कुल तिल्ली हो गई. तिल्ली, यू सेड तिल्ली. तिल्ली होती है, गाय की जो होती है. नहीं, आई नो व्हाट तिल्ली इज, बट एजेस हो गई थी मुझे सुने हुए लव्स तिल्ली. आई डोंट नो व्हाट इट इज. दैट्स हमारी वालदा बनाया करती थी, भुना करती थी नमक के साथ. तो वो अब क्योंकि हयात नहीं है, तो वो उनका एक खास तरीका था बनाने का. अच्छा, यू आर नॉट मैरिड? आर यू? आई एम नॉट मैरिड. इंशाल्लाह जब भी होगी शादी. अभी भाभी हैं, भाभी सब कुछ हमारे. भाभी सब कुछ. बट जब भी तुम्हारी शादी होगी अम्मी, तो इसी तरह की चीजें होंगी तुम्हारे घर पे? बेशक बेशक, ये अम्मी से चलता हुआ है जो कि भाभी को मिला, अब भाभी से आगे रिवाज बढ़ती होगा. एंड व्हाट अबाउट यू, आप क्या करती हैं ईद पे? ईद में ईद पे हम वाओ, दैट इज समथिंग डिफरेंट. ईद मब्स. यो, यू गाइस हैवंट हर्ड ईद मब्स? नो. ईद मब्स. एनीवे, इट्स ओके, नाउ आई एम हियर, आई विल टीच यू. मुबारक ईद मुबारक का शॉर्ट. मुबारक का शॉर्ट है ना ईद मब्स. छोटा सा ब्रेक है जी, मिलते ब्रेक के बाद. वी राइट बैक. छोटा सा ब्रेक है जी, मिलते ब्रेक के बाद. वो राइट. और जहाँ हम बहुत सारी बातें कर रहे हैं, वहाँ मैं आपको ये बता दूँ कि बड़ी सारी परफॉर्मेंसेज हैं. एक काम करते हैं ना, चलते हैं एक परफॉर्मेंस की तरफ चलते हैं. आप भी देखिए, मैं भी देखता हूँ. और मैं बता रहा हूँ आपको, ये परफॉर्मेंस आपने देखी नहीं होगी, ऐसी परफॉर्मेंस कमाल है. लेट्स वॉच इट.
के ओए सानू कुजांदे छड़े आंदे तू हसी बच बचा के ओए लग दिल जा पान दे Eid Mubarak to you. Assalamu alaikum and Khair Mubarak, everyone. Eid Mubarak. Today is the first day. So, kuch kiya? Apne koi khas kuch kiya? Hum sabse pooch rahe hain ki actually sabne kya kiya? What have you done? I had pie today. Pie? Yeah. Why? A lot of it. Bakre ke. Oh, that pie. Maine samjha dusri wali pie nahi thi. Pie. Ye wale pie expected hote hain ki matlab pie means this pie. Yeah. Why would you think that? Where's your brain? Yeah, I know. I'm so out of it. Seriously, but so you had pie. You like pie? किसको पसंद है? आप लोगों को पसंद है? आपको पसंद है? आपको पसंद है? Of course, yes. Yeah. लेकिन जब तक वो लेस वाले ना हो और तब तक नहीं पसंद. अच्छे लगते हैं. लेस होता है ना उसके अंदर बहुत से लोग रेडीमेड जल्दी बना लेते हैं. वो जब तक पूरी रात exactly पूरी रात पकते तब वो जल्दी बहुत पता है वैसे हाँ वो भी तुझे बहुत पता है यार मैं लेस वाले सिर्फ और सिर्फ भैंस के पाए में होता है भैंस के पाए सबसे बेस्ट पाए डिटेल्स है मालूम की मेरे घर के ना खाने का अम्मी जब बनाया करती थी तो मैं उनके साथ किचन में ही मौजूद हुआ करता था वाह वाह तो अभी भी काफी सारे डिशेस कोशिश करता हूँ बनाऊँ पर भाभी बनाने देती नहीं हूँ तो ये भैंस के पाए बड़े खास पाए होते हैं आपको बनाने आते हैं पाए नहीं पाए बनाने आते हैं लेकिन देखा है पूरी रात बनाए जाते हैं वो तकरीबन 15-20 घंटे आपसे शुरू हुआ था आपने कहा था कि आपने पाए खाए आज राइट और बहुत ज्यादा खाए वो इतने ज्यादा लेस वाले थे जितना सब लोग बता रहे हैं ऐसे थे I don't know what lace is, but yeah, मेरी fingers चिपक रही थी स्पेशली जैसे वो एक ट्रेडिशन होता था कि आपके घर जो जानवर आया है उसको काफी दिन रखना है अब वो खत्म हो गया क्योंकि घरों का रहने का सबका स्टाइल ही चेंज हो गया है तो इट्स लाइक नो वो जो एक हम लोग की बचपन की यादें हैं वो इस तरह से थी बट अब उस तरह से फॉलो नहीं हमारे यहाँ अभी भी है कि 10 दिन पहले जानवर ले आते हैं अभी भी जानवर अभी आ जाते हैं 10 दिन पहले मैं जानवर लाया तो बच्चों ने कहा अब्बा व्हाट विल वी नेम हिम So I looked at them and I looked at the bakra and I said, Chops. So they said, we'll call him Chops. So it's a great name. पहले मुझे याद है जब कपड़े आया करते थे तो कितनी मरतबा देखा करते थे ना कि यार सुबह पहनेंगे ये जूते आते थे तो कितनी मरतबा ट्राई करते थे और अब कुछ भी पहन के ईद की नमाज ही पढ़नी है ना ईद की नमाज पढ़ के कुछ भी पहन के कुछ भी हो जाता है लेकिन एक मुझे लगता है कि जो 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 इसका फैक्ट है और जो इसकी सही चीज़ें हैं वो हमें ज़रूर डिस्कस करनी चाहिए उस पर बात करनी चाहिए बिकॉज ये सुन्नत है अच्छे मतलब नए कपड़े पहनना मतलब नया कपड़ा पहनना ज़रूरी होता है तो वो होना चाहिए क्योंकि देखिए हम लोग जब टीवी पर बैठे होते हैं तो बहुत सारे लोग हमें सुन रहे होते हैं और वो आपका एक इम्पैक्ट आप छोड़ रहे होते हैं आप उन पर अच्छा या बुरा सो यू नो एक जो असल चीज़ है वो उसको नहीं हमें भूलना चाहिए लेकिन पता नहीं सर आई थिंक बहुत सारी चीज़ों में ना बहुत सारी चीज़ें दूसरी हो गई हैं यार बट टेलीविजन ने बहुत कुछ दिया शो बिजनेस ने बहुत कुछ दिया बट इट्स टेकन सो मच आउट ऑफ अस आप अपनी फैमिलीज के बहुत सारे इवेंट मिस कर देते हैं बट इट्स अ क्वेश्चन ऑफ प्रायोरिटाइजिंग सो एज यू गेट ओल्डर यू रियलाइज व्हाट योर वैल्यूज आर मैंने आज तक अपने बच्चों का एक इवेंट मिस नहीं किया और ना ही करूंगा नहीं बच्चों का तो नहीं होता आप लेट हो जाते हैं आपके जो अच्छा एक ब्रेक लेते हैं ब्रेक के बाद वो टॉक मोर एंड देन अलीशा हमारे साथ हैं तो विल हियर अ सॉन्ग इज वॉक छोटा सा ब्रेक है जी मिलते हैं ब्रेक के बाद ईद मुबारक लाई है यार डाडी इश्क आतिश लाई है बे
Zara, do you live in Pakistan? Yeah, I live in Karachi. I moved back from New York. Oh. Yeah. Wow. I thought you weren't living here. Yeah. But this is not Zara though, is it? It's not Zara. This oh, is come Lady on now. P. Okay, I have an alter ego. Yeah, that's it. Ye bhi batao alter ego kya hota hai? Tell everyone. So alter ego hota hai ja, you know, Zara is so sweet, she's so nice. Yeah. Lekin Lady Pinkish na wo bolti hai, jo so whatever she wants, she does what she wants and no one can say anything to her. Lady mm-hmm. Pinkish. Pinkish. She's obsessed with herself. Lady Pinkish. Yes. Lady Pinkish. Okay, guys, I want to tell you one thing. Stay obsessed with yourself. Okay, love yourself. Obviously. Yes. But no, obviously to nahi. Not a lot of people like themselves. That's okay. That's true. And honestly, we need to spread more awareness. कोई बात नहीं. तुम रहो obsessed रहो कोई मसला नहीं. It's great if you do. हमारे but most people don't. मैं तो बहुत पसंद करती हूँ. बहुत खुद से प्यार. Great. बहुत खुद से प्यार. आप भी पसंद करती हैं अपने आप. मैं तो खुद को बहुत पसंद करती हूँ. मैं क्यों किसी को That's क्यों great. मतलब किसी yeah. को ठीक है सबकी अपनी अपनी चीज है लेकिन मुझे लगता है सब में एक बहुत अच्छी चीज होती है होती जो खुद है, की होती है ऐसा ही आपकी सबसे अच्छी चीज क्या है मुझे मेरी स्माइल बहुत अच्छी लगती है आपकी स्माइल आपको खुद ही स्माइल बहुत अच्छी लगती है मुझे खुद की स्माइल बहुत अच्छी लगती है बहुत आज मैं जो शो कर रहा हूँ उसके नीचे कैप्शन चलेंगी मैं आपको बताऊंगा उसमें लिखना क्या है बट एनीवेज बी योरसेल्फ बी योरसेल्फ मुझे लगता है कि हमें ये कहना चाहिए यही मैं आपको बात बोलना चाह रही थी बिकॉज जब कोई ऐसे बोलता है तो वी एक्सपेक्ट समथिंग एल्स फ्रॉम दैट पर्सन और जब कोई उर्दू बोल रहा है तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि उसको यो होना चाहिए इफ़ वी हैव यो सो यो इज हर स्टाइल इफ़ आई एम स्पीकिंग जो भी द वे आई एम स्पीकिंग वो मेरा वे है तो वन हैज टू बी व्हाटएवर और हम बेसिकली स्पेशली इन पाकिस्तान हमारे यहाँ पीपल आर लिटिल आई मीन देर मोर जजमेंटल एंड देर नॉट फॉरगिविंग They're yeah. not accepting. Understand नहीं करते. कसम खुदा कि they're not forgiving. Yeah. They're not forgiving. Yes. Yeah. That I know. और होता क्या है कि हम expect कर रहे होते हैं कि नहीं इसको ऐसा होना चाहिए. Why? वो उसका है. ऐसा ही style है. And uniqueness है उसकी. तो मैं कह रही थी among all you're unique. Yeah. So we should accept. I love what you just said. Yeah. You guys, let's do snap. Snap. Yes. Let's we snap. Don't snap. You're amazing. Let's snap. And I'm hoping that we're going to a break. I'm seriously hoping that. So let's take a break. We'll be landing. We'll be right back. छोड़ा मुझको तोड़ा दिल को
जब फिल्म की बात आती है तो हीरोइन की बात आती है, जब हीरोइन की बात आती है तो पाकिस्तान की टॉप हीरोइन
एक ज़माना होता था जब बड़े बड़े सेट्स होते थे, उन बड़े बड़े सेट्स पे बहुत बड़ी बड़ी परफॉर्मेंसेस हुआ करती थी। जी तो मज़े मज़े की चीज़ें हो रही हैं, गाने हो रहे हैं, डांसेस हो रहे हैं और आपने बहुत सारे खाने बना लिए होंगे, आप खा भी रहे होंगे, हमारे गेस्ट जो हम उनसे बातें भी कर रहे हैं, लेकिन एक बहुत ख़ास चीज़ के बारे में मैं आपसे बात करने आया हूँ एंड दैट इज़ हमारा फोटो है ड्रामा, कहानी एक ऐसी औरत की जो अपनी हद तक तो जुल्म सह गई लेकिन जब बात औलाद की आई तो वो औरत खड़ी हो गई। कहानी का नाम है मेरा मान रखना, लिखा है इसे गज़ाला अज़ीज़ ने, डायरेक्शन है शाहिद जहूर की। लेकिन इससे पहले कि आप पूरा ड्रामा देखें हम शुरू तो करते हैं ना, कुछ आपको दिखाते हैं ताकि आप भी इंतज़ार करें मेरी तरह से। ये है मेरा मान रखना। मोमिना ने भी तो सज्जाद को यूनिवर्सिटी के रास्तों में मोहब्बत का जाल डाल के फंसाया था, तो फिर बेटी ने भी यही गुल खिलाना था। मेरे साथ जो भी हुआ ना मैंने सब बर्दाश्त किया, लेकिन अगर मेरी बेटी के साथ कुछ गलत हुआ ना। मुकद्दस ने खुद मुझे छत पर बुलाया था। तुम कभी संजीदा होते? तुम्हारी खातिर अपना घर छोड़ दिया है और कितना संजीदा हूँ। मेरी अमल के लिए आपको फारिस का रिश्ता मांगना होगा। मुझे नहीं करनी है शादी। तुम्हारी एक गलती की सजा मुझे सरमत को सारी उम्र काटनी पड़ी एक दूसरे से जुदा होकर। हरकत शिराज ने की है उसकी सजा उसकी बहन को तो नहीं मिल सकती। किसी और के साथ किया वो गुनाह मेरे शिराज पे थोप रही हो? झूठी कहीं की भाभी। इस घर में आपने उसे वो मुकाम ही नहीं दिया जो उसका हक था। आपके लिए मैं मुकद्दस क्या मुकद्दर को छोड़ सारी जिंदगी
सारी जिंदगी इस घर में मुझे एक ही बात का ताना मिलता रहा है और आज मेरी बेटी के साथ इतनी बड़ी ज्यादती हुई है तो उसमें भी सारी गलती का इल्जाम मेरे सर पर है। हर बात में हर बार सारी गलती मेरी कैसे हो जाती है? कोई से आपके कर्मों का फल क्यों नहीं कहता है? वाओ, आपका कैरेक्टर क्या है? जो ड्रामे का नाम है मान, तो इसी तरह जो लड़कियां इसके अंदर, जो चार लोगों की कहानी है, वो सब माँ बाप का मान ही रख रहे हैं। तो वो माँ बाप के आगे कुछ कह नहीं पा रहे और उनके मान के आगे बस। मैं ये नोट कर रहा था कि माशाल्लाह हमारा जो टैलेंट है इस मुल्क में, स्पेशली यंग एक्टर्स, वाकई काबिले तारीफ है। लुक एट द वे एवरीवन इज परफॉर्मड, आई थिंक इट्स फैंटास्टिक। आई रियली थिंक वी हैव गॉट अमेजिंग टैलेंट। आफ्टर सच अ लॉन्ग टाइम, आफ्टर सच अ लॉन्ग टाइम सानिया सईद इज देयर, व्हिच इज वन ऑफ द रीजंस आई डिसाइडेड टू डू इट। आई जस्ट लव इट। I hadn't had the opportunity to work with her before, so woh meri wife bani hai. Oh, she's the best. She's the best. There's no question. There's no question about it. Chota sa break hai, milte break ke baad hi mubarak to you. مقتول جگر قاتل ہے نظر ایک ماہ جبی ایک نور نبی رب کی ربائی یا ہے تباہی گردن زراہی بولی الہی افغان جلیبی معشوق فریبی خیال ہے تیرا دیوانہ بھائیوا بھائیوا بندوق دکھا کے کیا پیار کرے گی चेहरा भी कभी दिखाना भैया भैया अफगान जलेबी माशूक फरेबी घायल है तेरा दीवाना भैया भैया बंदूक दिखा दिखा के क्या प्यार करेगी चेहरा भी कभी दिखाना भैया भैया Aisha, you're busy with what now?
these days? आपने off लिया हुआ? मजे की बात. एक साल I didn't take. It wasn't a conscious decision, but I decided to travel a lot in the past year. तो मैंने कोई 8 trips की हैं पिछले एक साल में. और मैं अनकरीब अभी एक हफ्ते में एक और ट्रिप पे जा रही हूँ. Yes, inshallah. Inshallah. So I, you know, इस बार जा कर रही हैं. I've been working for 15 years and you know saving up and everything. तो मैंने कहा बस अब करते हैं यार. ज़िंदगी ये time फिर नहीं आना. You know your youth and everything. अभी शादी नहीं हुई, responsibilities नहीं हैं. Travel, travel, travel. So अब मैं अभी नहीं बता रही कि मैं कहाँ जा रही हूँ. Oh. अच्छा. It's a crazy, crazy trip. Really? Yeah. It's not one of those trips. Now what happens in Vegas? But then I'm going to be in the US for a while, ek mahina, aur phir then I'll be back in October. Yeah. So I'm traveling. Inshallah. So when are you going to resume your work? जब वापस आऊँगी October में. October के अंदर. But October में भी एक awards हो रहे हैं in Houston. So I'm So I'm going to be there for that and then come back. Okay. उसके अलावा मैं अपने YouTube channel पे बहुत काम कर रही हूँ. मैंने एक YouTube चैनल बनाया है ऐसे मजे में, just for fun, not for like. And what is it called? Aishama? It's called Aishama Official. Oh, okay. और उसपे मैं कुछ informative vlogs बना के लगाती हूँ, like health related, fitness related, styling related. So you know कि कोई ना कोई ऐसी कोई अच्छी चीज जिसके कोई benefit किसी चीज का कोई फायदा हो लोगों को वो देख के. Okay. It shouldn't be meaningless. You know, हल्ला गुल्ला ये वो तो होता है, but कोई कोई ऐसी चीज़ हो जिसको सुन के आप कुछ सीख सकें. The response is great. Yeah. It's a lot of hard work. मुझे लगता है मैं चैनल चला रही हूँ. अच्छा. Deadlines और चीज़ें अपलोड करनी है. It's like कुछ on air करना है. And then your PR company is after you. ये क्या अपलोड कीजिए आप फॉरेन कीजिए. I don't have a PR company right now. I'm going to start. I have signed up with one. Okay. So थोड़ा सा लोड उतरे मेरे ऊपर से. अभी मैं एक वन मैन शो थी. आई मीन आई हैव अ मैनेजर एंड असिस्टेंट बट आई वाज डूइंग एवरीथिंग माय सेल्फ. बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पिछले 2-3 महीनों से. एक एक चीज़ खुद एडिट कर रही थी. सीरियसली? हाँ ऑफ कोर्स. वाओ. आई वाज शूटिंग थिंग्स माय सेल्फ. आई लव इट. या आई वेंट टू आर्ट कॉलेज तो कुछ तो फायदा हो. सो बस यूट्यूब चैनल पर कूल चीज़ें करनी है जो आप मेन स्ट्रीम चैनल्स पर करना चाहते हैं बट you know that you don't, they don't have the, maybe it's just like marketing lihaz se wo cheeze itni shayad unke liye feasible nahi hai. Feasible nahi hoti ya lucrative nahi hoti, you know. So that's what I'm doing. Yeah. Umi, tum kya kar rahe ho? Basically mera jo background hai, maine sabse pehle indus se textile designing aur fine arts padha tha. Wow. Uske baad graduate hone ke baad I went to napa national academy of performing arts. There you go. Wahan se 3 saal ka graduation kiya acting mein. Then takriban apni life ke 40 plays kar chuka hu unke sath. Then uske baad jab laga ke theater wapas khatam ho raha. So you are a proper theater artist. Haan ji to phir awaaz bhi lag rahi hai na uska, so wahi hai awaaz ka. To koshish ki phir maine टीवी की तरफ आने की, क्योंकि मैंने स्ट्रगल किए पिछले 13-14 साल से स्ट्रगल कर रहा था बट वो नहीं हो पा रहा था. पर कहीं ना कहीं से मुझे एक इंस्पिरेशन मिली नेपा. वहाँ से मैंने पढ़ा. अब आहिस्ता आहिस्ता अभी भी मेरी जर्नी स्टार्ट हुई है. 2 साल पहले मैंने टीवी के लिए काम स्टार्ट किया है बट अभी भी मेरी एक लर्निंग प्रोसेस बहुत आ गया है. तो अभी बस चल ही रहा है ये. भी फिर से शुरू हो गया. मैं आपको बहुत फॉलो कर रहा हूं. लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. सीरियसली नहीं नहीं, दिस इज फाइन. आई एम अ फैन. मेरा भतीजा अभी, वी ऑल आर अ फैन यार. 1.5 साल का है मेरा भतीजा. अब बाद फिर से हमारा सीरियस. मेरा भतीजा 1.5 साल का है. और वो खूबसूरत मामा वो इतनी मजे के अल्फाजों में वो बोलता है. तो एक्चुअली यू गाइस हैव मेड हिस्ट्री. इसमें कोई शक नहीं है. इसमें कोई शक नहीं है. लॉन्गेस्ट रनिंग शो. इट्स द लॉन्गेस्ट रनिंग शो. देयर इज नो क्वेश्चन. वो तो चल रहा है. इट स्टार्टेड अगेन एंड देयर इज अनदर शो व्हिच वाज ह्यूजली फेमस जिसकी रीमेक तो नहीं, दूसरा सीजन लाइक पार्ट 2 बनने वाला है. उसमें भी आई एम इन्वॉल्व्ड. एंड दैट इज आई कांट से राइट नाउ. ओह ओके. इट्स अ सरप्राइज. ओके. ओह वाओ. ओह वाओ. इट्स इन द प्रोसेस. ओके. गुड लक टू यू. सीरियसली गुड लक. सना यू बिसाइड्स द जिम. लेकिन मुझे you know, तुम्हारे बारे में जितने compliments मुझे मिलते हैं ना, seriously, oh my God, people are crazy after you. They're crazy about you.
एक्सरसाइज और ये रूटीन तो इट्स नॉर्मल, ये तो सबके लिए होनी चाहिए, सब करते भी हैं. और मुझे ऐसा लगता है कि आई हैव लर्न लॉट ऑफ थिंग बट डिसिप्लिन एंड बट पॉजिटिविटी, जो कि जो मेरे काम में और हर चीज़ में दैट यू नो थ्रू आउट वो एक दैट हेल्प्स मी टू डू बेटर जॉब. तो वो व्हाटएवर आई एम डूइंग, व्हाटएवर वर्क एक्चुअली कमिंग, जो चीज़ें भी आती हैं, ऑफर्स होती हैं, सो मेरे लिए होता है कि बिकॉज बींग एन एक्टर, लोग कहते हैं बिकॉज आई हैव स्टार्टेड फ्रॉम फिल्म्स, तो पीपल लाइक ये फिल्म एक्ट्रेस नाउ शी इज़ लाइक स्टार्ट वर्किंग इन टीवी एंड ऑल. लेकिन मेरे लिए होता है कि इट्स अ लॉन्ग जर्नी, आई मीन इट्स अ वन जर्नी एंड इट्स अबाउट टू लेयर्स, पुट अ लेयर ऑन योर करियर, ऑन योर लाइफ विद द टाइम. आप चीज़ों को लेके कैसे जाते हैं, लोग कहते हैं ना कि मतलब फिल्म से आप टीवी में आके हैं और उसका क्या है. सो फॉर मी आई गेस इट्स अ लॉन्ग जर्नी ऑफ योर लाइफ एंड द वे यू डील योर थिंग्स, जो भी आपके यू नो इन द वे डाउन जो कुछ आता है आप उसको हाउ टू डील, हाउ यू डील विद. छोटा सा ब्रेक है जी, मिलते ब्रेक के बाद. वो राइट अली, हाउ आर यू, कितना बिजी हो यार. अभी हम ब्रेक के अंदर बात कर रहे थे तो अली मुझे बता था 25 दिन तो मैं बिजी होता ही होता हूँ. अल्लाह के फजल व करम से 30 साल हो गए जनाब काम कर रहे हैं, खिलाड़ी हैं, लॉन्ग इनिंग्स खेलने आए, इंशाल्लाह खेलते जाएंगे जब तक ऑडियंस प्यार देती है. और तुम 30 के भी नहीं लगते, दैट्स द बेस्ट पार्ट, दैट इज द बेस्ट पार्ट. इन फैक्ट आई हैव टू मेक अ कन्फेशन, इनका एक मैंने इससे पहले नहीं सुना था, वो एक दिन समबडी सेंट मी, मैं रेडियो करता हूँ और आज भी करता हूँ, तो समबडी सेंट मी अ सॉन्ग. It was apni kahani kise sunaye, and I said okay, that's a good song. Some Asif Ali Santu saab has sung that. To maine kaha that's a very beautiful song. And then kisi ne mujhse kaha ki iski video dekho. To maine uski video, you were there in that. And Lahore mein shoot kiya tha. Lahore mein shoot. Every single day, I actually play that on my radio. Every single day. MashaAllah. Very good. Very good work. Very good work. Lekin khas khas main ek cheez kehna chahta hu ki हम सब अपनी ज़िंदगी में बहुत मसरूफ़ रहते हैं और हम सब अपनी ज़िंदगी में कोशिश करते हैं कि हम जो भी काम करें बुलंद काम करें, लेकिन भाइयों बहनों बच्चे काम के साथ साथ ज़िंदगी जीना भी बहुत ज़रूरी है. सो ऑन अ पर्सनल लेवल मैं सिर्फ ये मशवरा तो नहीं कह सकता हूँ, नसीहत देना चाहूँगा कि ज़िंदगी जीना मत रुकिएगा. ये मत सोचिएगा कि पहले मैं थोड़े से पैसे दबा लूँ, पहले मैं ये कर लूँ और बाद में वो करेंगे. ना बॉस, वो बात आता ही नहीं है. तो कभी कभी ये भी सोच लें कि जितना है रोज़ गोश्त नहीं खा पाएंगे, हफ्ते में 3 बार भी मिल गया अल्लाह का शुक्र करें और ज़िंदगी के मज़े भी लें साथ साथ. जी बिल्कुल, वेरी ट्रू, वेरी गुड. मोमेंट्स आर मोर इम्पोर्टेंट देन योर गोल समटाइम्स. कंप्लीटली. ज़िंदगी में इट्स वेरी इम्पोर्टेंट टू प्रायोरिटाइज एंड देन काइंड ऑफ द जर्नी रीकैलिब्रेट. इट्स इम्पोर्टेंट, नॉट द गोल. जाना चाहती है तो मेरा भी बहुत दिल है कि मैं जाऊँ, लेकिन शूटिंग्स की वजह से हम शायद जा नहीं पाते. तो मान की शूटिंग बहुत रहती है जिसको कंप्लीट करवाना है, जिसकी वजह से मैं जा नहीं पाती. मैंने कहा जैसे आपने कहा वेकेशंस पे जाते हैं तो ये तो चॉइस है, फिर इट्स अ चॉइस दैट यू गिव अप समथिंग एंड यू डू समथिंग. मैं भी ऑब्वियसली देयर सो मेनी प्रोजेक्ट्स दैट आई हैड टू गिव अप, बट दैट्स राइट टू डू इट. जब करना चाहोगे ना तो कर लो. मुझे लगता है शायद मैं वो मैनेज नहीं कर पाती हूँ, तो मुझे लगता है अच्छा मैं इसको खत्म कर लूँ फिर जाऊँ. तो जब जाने की बारी आती है तो कुछ और आ रहा होता है. बात है आप अपनी लाइफ किस तरह एंजॉय कर रहे होते हैं लाइफ का, सो यू जस्ट स्टार्ट वर्किंग. सो आई मीन फॉर मी लाइक यू जस्ट स्टार्ट, इट इट मस्ट बी लाइक 2-3 साल हो गए है ना, इतना अर्सा हुआ ना काम करते हुए, तो नेचुरली यू एंजॉयिंग योर वर्क. More than anything. सही की मेहनत शायद. उफ तबा. अब तो बड़ा आसान है सब कुछ. So, Zain, what are you doing? I love that. बस सबकी जरा मैं भी मसरूफी हूँ, काम चल रहा है. और लेकिन आजकल मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि कुछ दिन की छुट्टियाँ आ गई हैं, मच नीडेड काफ़ी, क्योंकि लास्ट पूरे ईयर से मैं बिल्कुल बिजी रहा हूँ शूट्स में. इस ड्रामे की शूट भी चल रही थी और दूसरे प्रोजेक्ट्स हैं उनकी भी शूट भी चल रही थी, तो कुछ भी दिन नहीं मिल रहे थे अपने लिए. अब तुम्हें और भी दिन नहीं मिलेंगे. बाय द वे ब्रेक के दौरान ज़ैन को एक और प्रोजेक्ट ऑफर हुआ हमारी तरफ से. आपको पहले से बता रहा हूँ. हम साथ में सब अच्छे से काम करें टीवी में. Ma'am. What's up? What's up? Yeah. What's up? You're
मैं अभी ग्रेजुएट करके आई हूँ NYU से where I studied media and acting and PR and all. And I came back and I started Instagram, you know, like videos and, you know, positive videos and spreading positivity and joy and light. So like you, I was like, you know, in that, but now I'm ready to take another step in my creativity and maybe work on some new stuff. So I'm excited and I'm really enjoying the journey. Even though it's a little slow sometimes, I love it and I love every part of my journey and the journey that we're going through in life. Great. Hey. Nice. Thank you guys, thank you all. Thank you so much. Thank you for having us. एक 5 मरले का प्लॉट था जो पहले सेमेस्टर पे आपने बेच के फीस भरी, दूसरे के लिए आपने गाड़ी सेल की, अब क्या करेंगे? मैंने एक घर गिरवी रख दिया। गिरवी रख दिया? दामाद का रिश्ता बहुत नाजुक होता है। मैंने कर्ज दिया था उसे, उसे तो खुद वापस करना चाहिए था। मशवरा तो छोड़ो, बताना भी मुनासिब नहीं समझा। अच्छी खासी ऑफर दी थी कि मैं सिफारिश कर देता हूँ, लेकिन तुम्हारे भाई साहब की दौकड़ी खत्म नहीं होती। सफीर की तालीम पूरी होने वाली है, उसे नौकरी मिल जाएगी और मैं आहिस्ता आहिस्ता घर छुड़वा लूंगा। बच्चे अपनी मर्जी के मालिक होते हैं और माँ बाप उनकी मर्जी के गुलाम। आपने नहीं बताया अपने बारे में कुछ? मेरे अबू गवर्नमेंट सर्वेंट। बैकग्राउंड तो मेरा भी फ्यूडल है। सारे फ्यूडल आपकी तरह तो नहीं होते ना। कब ये दोस्ती किसी और ताल्लुक में बदल जाए कह नहीं सकता इंसान। फिर आई एम इन लव विद यू। मैं तुम्हारे लायक नहीं हूँ, लेकिन मैं वादा करता हूँ कि मैं इतनी मेहनत करूंगा कि तुम्हें कभी भी किसी भी चीज की कमी नहीं होने दूंगा। आखिर उन्हें सफीर की शादी तो करनी होगी ना। वो उसकी क्लास फेलो ही है या? यहाँ तो मैं खुद ना करूँ कभी भी। अभी पढ़ाई खत्म नहीं हुई है, जॉब नहीं मिली है और लड़की तो मिल गई है ना। सफीर को मैं सिर्फ दोस्त तो नहीं समझती, वो मेरी पसंद है। उस सफीर का कुछ करना पड़ेगा। बहुत खूबसूरत है। तुमने सुना था इससे पहले? लेकिन हम क्योंकि शूट पे नहीं थे। ये माइक और नहीं? हाँ
आजा था यहाँ माइक लगा हुआ कोई बात हाँ तो सुना था इससे पहले सुना नहीं था पहले लेकिन मुझे खुद सुन के बहुत अच्छा लगा वी लव इट एक्चुअली बहुत अच्छा वाकई बहुत अच्छा तो इट्स फिनिश नाउ खत्म हो गया पूरा प्रोजेक्ट कुछ रहता है थोड़ा सा रहता है अभी काम जो कि हम शायद आई होप नेक्स्ट मंथ में इसको कंप्लीट अच्छा क्या ऐसा होता है आई डोंट नो आयशा मुझे तो पता नहीं कि बिकॉज क्या आपसे एंडिंग शेयर की जाती है या बाद में बताई जाती है आपको पता होता है एंड क्या होना है नॉर्मली नॉर्मली यस ऑफ कोर्स या यू नो या आई गेस बट कभी कभार चेंज भी हो जाता है कभी कभार चेंज डिस्कस करके अच्छा ओके नहीं अली व्हाट डू यू थिंक या यहाँ पर चैनल्स की माशाल्लाह इतनी इंटरेक्शन होती है इंटरेक्टिविटी होती है कि आई डोंट थिंक अ स्क्रिप्ट कैन बी अप्रूव्ड विदाउट इट गोइंग थ्रू एंड बीइंग ग्रीनलिट बाय द चैनल तो अमूमन पता चलता है कहानी क्या है अब वो दूसरी बात है कि प्ले आपका इतना हिट हो जाए कि कंप्लीट करने के बाद अगर चैनल कहते हैं कि थोड़ा सा एक्सटेंड कर लें ओके सो आर यू रेडी नाउ तैयार हो ऑलवेज ऑलवेज रेडी ओके तो ओके सिचुएशन पता है ना क्या है फिर से बताएं सारा तुम बताओ क्या है नहीं वो भैया को डिजाइन की थी ना आयशा ने भैया की शादी हो रही है और जिनसे शादी हो रही है वो लड़की और उनका खानदान आपकी जो चॉइस ऑफ करियर है उसको पसंद नहीं करते राइट सो देयर सेइंग कि इफ शी इज गोइंग टू कंटिन्यू डूइंग व्हाट शी इज डूइंग तो ये शादी नहीं हो सकती और आपको प्यार है उनसे सो यू हैव टू कन्विंस हर टू स्टॉप No, that was in it. Yeah. That is it? Oh, that was it? Yeah, okay. And you are a singer and he's asking you, okay, bhai, nahin, bas mat kare. Let's do it. Haan, toh phir aap aa rahi ho na meri shaadi mein, next week mein? Bhaiya, wo ladki itni rude thi mere se. Main bata bhi nahin sakti hoon. Main boli, hey girl, hey. Aur boli, hi. Main bola, yaar, itna energy low hai. Pura, haan, toh aap phir... I'm her sister-in-law. She should be like, hey, what's good? And I should be like, hey. Let's go shopping. Yeah. जरूरी नहीं है कि वो भी इतनी एनर्जी के साथ आपको वेलकम करे बात करे लेकिन बहुत समझदार थी मैं था वहाँ पे तो आपको शायद गलतफहमी हुई होगी वो इतनी बहुत अच्छी है नेक्स्ट वीक में आपको आना ही पड़ेगा मेरी शादी हूँ वरना मैं शादी नहीं करूँगा नहीं मैं नहीं आ सकती यू गाइस वर गुड बिल्कुल Sahir, why are you looking at me so weird? No, I'm just going... Sahir, where did you come from? The interesting personality. And people should be like this. Absolutely. I think so. Yeah, that's exactly what I'm thinking. I think so. Do you know that really we are all one in 400 trillion? You are one in 400 trillion. We are all special, unique miracles from Allah. You know? Unique being the key word here. And no. Actually, special being the keyword. Miracles being the keyword. Yeah. Well, actually, we all agree. Unique being special. All miracles. Yeah. Everything. Man, miracles. And you definitely are a miracle. So. We all are. So there's a break. Actually, you have to build a break. We'll be right back.
ਸੋ ਦੁੱਖ ਮੁੱਕੇ ਰੂਹ ਨੇ ਰੰਗ ਰੰਗੋਲੀ ਖੇਡੀ ਖੁਸ਼ਾਂ ਦੇ ਰੁੱਗ ਭਰ ਭਰ ਚੁੱਕੇ ਮੇਲ ਵਿਛੋੜੇ ਤੇ ਕਰ ਟੁੱਕੇ ਸੁੱਖ ਮਿਲਿਆ ਸੋ ਦੁੱਖ ਮੁੱਕੇ ਰੂਹ ਨੇ ਰੰਗ ਰੰਗੋਲੀ ਖੇਡੀ ਖੁਸ਼ਾਂ ਦੇ ਰੁੱਗ ਭਰ ਭਰ ਚੁੱਕੇ ਬਣੀਆਂ ਪੰਡਾਰੇ ਅੱਜ ਬਣੀਆਂ ਪੰਡਾਰੇ ਮੈਂ ਬਣੀਆਂ ਪੰਡਾਰੇ ਮੋਰਾ ਪਿਆ ਮੋਹੇ ਮਿਲਣ ਆਇਓ ਸ਼ਕਲ ਪੰਡਾਰੇ ਮੋਰਾ ਪਿਆ ਮੋਹੇ ਮਿਲਣ ਆਇਓ ਸ਼ਕਲ ਪੰਡਾਰੇ ਮੋਰਾ ਪਿਆ ਮੋਹੇ ਮਿਲਣ ਆਇਓ ਮੋਰਾ ਪਿਆ ਮੋਹੇ ਮਿਲਣ ਆਇਓ ਸ਼ਕਲ ਪੰਡਾਰੇ ਮੋਰਾ ਪਿਆ ਮੋਹੇ ਮਿਲਣ ਆਇਓ ਸੋ ਦੁੱਖ ਮੁੱਕੇ ਰੂਹ ਨੇ ਰੰਗ ਰੰਗੋਲੀ ਖੇਡੀ ਖੁਸ਼ਾਂ ਦੇ ਰੁੱਗ ਭਰ ਭਰ ਚੁੱਕੇ ਮੇਲ ਵਿਛੋੜੇ ਤੇ ਕਰ ਟੁੱਕੇ ਸੁੱਖ ਮਿਲਿਆ ਸੋ ਦੁੱਖ ਮੁੱਕੇ ਰੂਹ ਨੇ ਰੰਗ ਰੰਗੋਲੀ ਖੇਡੀ ਖੁਸ਼ਾਂ ਦੇ ਰੁੱਗ ਭਰ ਭਰ ਚੁੱਕੇ ਬਣੀਆਂ ਪੰਡਾਰੇ ਅੱਜ ਬਣੀਆਂ ਪੰਡਾਰੇ ਮੈਂ ਬਣੀਆਂ ਪੰਡਾਰੇ ਮੋਰਾ ਪਿਆ ਮੋਹੇ ਮਿਲਣ ਆਇਓ ਸ਼ਕਲ ਪੰਡਾਰੇ ਮੋਰਾ ਪਿਆ ਮੋਹੇ ਮਿਲਣ ਆਇਓ ਸ਼ਕਲ ਪੰਡਾਰੇ तुम्हारी शादी हो गई है ना जी सर कितने बच्चे हैं एक बेटा है एक बेटा है जी माशाल्लाह और कितने साल पहले हुई है डेढ़ साल हो गए बेगम कहाँ घर पे तुम यहाँ क्या कर रहे हो यहाँ बस आपसे मिलने आया था सर डांस करते हुए हल्की आंच पे कर लिया सोनू और मेरी मुलाकात आती कितने साल हो गए 9 साल वो मैन मैं बहुत थक गया तुम बिल्कुल नहीं बदले नहीं सर वो जो विग 9 साल पहले पहनते थे आज भी वही पहनते हो जी सर वी लव यू दो थैंक यू सर थैंक यू वेरी मच बहुत बहुत शुक्रिया वेल डन वेल डन सोनू के लिए बहुत सारी तालियां हाँ वैसे वाकई तुमने अच्छा किया है एंड आयशा माशाल्लाह अमेजिंग यार क्या किया मुझे ये स्टेप भूल गया था शक्कर मंडा वाला I used to know it. Really? I think it's all about energy. वो एक मजे की जो energy आ रही थी ना सब इतने खुशी से कर रहे थे. And then you know, of course, the queen. No, these heels. I should have taken them off. Seriously? Seriously. I've decided to boycott heels. I know. I hate heels. Really? Them too. They make me feel heels. So like. पहननी पड़ती है कुछ कपड़े लंबे होते हैं उनके साथ. For a little bit of poise, but I hate heels. पहली इंस्टेंस में उतर जाती हैं। और भाई यू सना? या सेम यार। I mean who love me? किसको पसंद है यार? अच्छा मैं समझ गया। आप लोगों को पसंद होता तो पहनते हैं। ज़्यादा देर नहीं पहनते। I'm sorry. Sometimes it's fine. Same. Yeah. Actually क्या होता है कि heel जो भी आप formal कपड़े पहने हो उसके साथ एक आपकी walk में फर्क आ जाता है। So for that बहुत ज़रूरी होता है पहनना। Otherwise वो dress की look नहीं आ सकती। बिल्कुल सही है।
बिल्कुल ओके तो मतलब यू गाइस नॉर्मली डोंट लाइक हील्स बस जो हम मेरी तरह छोटे लोग हैं उनको वैसे कभी कभार पहननी पड़ जाती है अबाउट कि आपकी हाइट इट्स अबाउट योर वॉक इट्स अबाउट योर पोस्चर सो समटाइम लाइक यू नो फॉर मी इट मेक्स माय पोस्चर वर्स आई फाइंड Really? You feel no. like it makes you're it more better? Of a sneaker person. Always. Kis sneaker pant ke wow. Posture is always better with heels. I think, I'm sure you guys are right, but Ab Sahir soch rahe ki he's so picturing we need to get him in a pair of heels. Sorry. We need to get you in a pair of heels. Why? Why not? So, empathy nikle khawateen main bahut empathy main dekh ke aap logo ko bahut zyada empathy nikalti hai ehsaas ho bahut ehsaas hai bahut bilkul but seriously this is first hand knowledge abhi aaj mujhe pata chala hai ki shayad khawateen ko heels nahi pasand hai zyada nahi pasand acha main samajhta hu ki aap logo ko pasand hai that's why you guys wear him no that's the reason I told you ki ye hota hai ki aapki posture kharab ho jata hai women are complicated they do things they don't like yeah. You can never tell what we like and what we don't like. जैन तुम्हें ऐसा कोई एक्सपीरियंस है? नहीं एक्चुअली मैंने एक जगह पे पढ़ा था कि हील्स जो हैं कोई 200 साल पहले आदमी के लिए बनाई गई थी पहले उसके बाद फिर औरतों के तुम ना सही किताबें पढ़ना शुरू करो नहीं मैंने वाकई में आई रेड इट अच्छा आदमियों के लिए बनाई गई नहीं लेकिन वो आयशा सेड के ऊपर आप वुमेन आर रियली कॉम्प्लिकेटेड आपको पता नहीं चलता मजाक कर रही हूं अच्छा मजाक कर रही हां नहीं बट यू राइट दो मैं कैसे मेरी बेटी 3.5 साल की है एंड आई कैन बेट माय लाइफ ऑन दिस कि मैं नहीं समझ पाता कि वो क्या चाहती है वो 3.5 साल की है एंड ओह गॉड मतलब मुझे शी इज टू यंग राइट नाउ टू नो व्हाट शी वांट्स बट शी एग्जैक्टली नोज व्हाट शी वांट्स शी नोज मी कि मुझे कैसे काबू करना है उसको एग्जैक्टली पता है कि मैं किस बात पे नाराज होऊंगा और उसको मुझे एंड यू नो मोर देन हाफ द टाइम आई एम एक्चुअली सेइंग सॉरी फॉर नथिंग बेटा मुझे माफ कर दे यार प्लीज आई लव यू जिसका बाप इतना रो बातें करता हो और इतना इंटेलिजेंट हो और इतनी चीजें इतना नॉलेज और इतना आईक्यू और एक्सपोजर हो उसकी बेटी तो ऐसी होगी ना ऑब्वियसली जज करेगी और एकदम से यू नो इसका और अब तक वो ठीक नहीं हुई इट्स बीन अ मंथ ऑब्वियसली मैं उसको वीडियो कॉल करता हूं एंड शी लुक्स एट मी शी गोस बट व्हाई इज शी अवे फ्रॉम यू आप वापस बुला लें हां या ट्रू बट आई थिंक वो तो दे हैव मूव्ड देयर So I think school, yeah. So obviously school shuru ho jayegi and all that. So I think. But I think this age is there's a lot of attachment in that age. Yeah. Oof, unbelievable. अच्छा मैंने कभी नहीं मुझे नहीं पता था. ये बड़ा tough होता है, especially you know Eid days में when you away from your family, it's really difficult. I'm sure. I think मैं जब पहले वो लोग यहाँ थे, तो मैं normally मेरा day खत्म होता है तकरीबन 1:30 बजे रात को. तो मैं घर जाता हूँ, and जैसे मैं घर जाता था. तो वो दरवाजे पे होती थी दरवाजा मैंने खोला उसने कोई बात नहीं करनी मेरी ऐसे उंगली पकड़नी यूं करके एंड देन शी वॉक्स मी आउट और उसके बाद वो और मैं एक घंटे तक पार्क के अंदर रहते थे वो मैं मलीर के अंदर में रहता हूँ वन आवर लिटरली वन आवर रात को वुड बी एट द पार्क छोटा सा ब्रेक है जी मिलते ब्रेक के बाद वुड राइट Thank you, Aisha. Lovely seeing you again. Yeah, it was great. And best of luck for your vacations and whatnot. Thank you. Bahut shukriya, Omi. Thank you, Sana. Bahut bahut shukriya. Pleasure again. Bahut bahut shukriya. Eid Mubarak. Eid Mubarak to you. Ma'am, thank you. Zain, always a pleasure. Thank you so much. Yes, thank you. And thank you, guys. Do whatever you want in your life. Just make sure ki aap apni priorities ko theek rakhe. Guys, 3, 2, 1, Pakistan! Zindabad! Eid Mubarak. Eid Mubarak. और राइट जहाँ हम बहुत सारी बातें कर रहे हैं वहाँ मैं आपको ये बता दूँ कि बड़ी सारी परफॉर्मेंसेज हैं एक काम करते हैं ना चलते हैं एक परफॉर्मेंस की तरफ चलते हैं आप भी देखिए मैं भी देखता हूँ और मैं बता रहा हूँ आपको ये परफॉर्मेंस आपने देखी नहीं होगी ऐसी परफॉर्मेंस कमाल